أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلي يا ربي على محمد وآله الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وعجل لوليك الفرج يا كريم واجعل فرجنا بفرجه يا أرحم الراحمين توكلت على الله العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمين يا رب العالمين عزيزان گرامی ہم علم الہی کے مبحث میں آخری مقام پر پہنچے ہیں اور امید کرتا ہوں کہ آج یہ زیرین موضوع ختم ہو جائے گا علم الہی پچھلی بار ہم نے کہا تھا کہ اللہ کے علم میں اور ہمارے علم میں بنیادی فرق ہے ہم نے کہا تھا کہ اللہ کا علم علم حضوری ہوتا ہے اور ہمارا علم علم حصولی ہوتا ہے حصولی کس وجہ سے کیونکہ ہمارا علم حاصل ہو جاتا ہے ان ترسیمات سے اس امیجری سے امیجری اس نقوش سے جو نقوش انسان کے ذہن پہ نقش ہو جاتے ہیں کائنات سے آ کر اور پھر انہی نقوش کے جن کو ہم تصورات کہتے ہیں ان کو تبدیل ہو کے تصدیقات میں علم کا جامہ پہنایا جاتا ہے تو یہ فرق ہے اور اس فرق کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کا علم جو ہے وہ حضوری ہے حضوری کا مطلب کیا ہے حضوری کا مطلب ہے اس میں وسیلے کی ضرورت ہے نہیں ہمارے یہاں وسیلے کی ضرورت ہے کہ ترسیمات جو ہے تصورات جو ہے امپریشنز جو ہے امیجری جو ہے اسی کے ذریعے سے ہمارا علم حاصل ہو جاتا ہے اور جب یہ وسیلہ ختم ہو جائے گا ہمارا علم بھی ختم ہو جاتا ہے ہم نے ایک مثال دی تھی وہ ایکسیڈنٹ والے آدمی کی تو اللہ کا علم جو ہے وہ حضوری ہے حضوری کا مطلب ہے اس میں وسیلے کی ضرورت نہیں ہوتی اللہ کو اور اس وجہ سے اس کا علم جو ہوتا ہے وہ ختم ہونے والا نہیں ہوتا ہے لافانی ہوتا ہے نمبر ایک اور نمبر دو ایک خاص چیز ہے پچھلی بار تھوڑا اشارہ اس طرف کیا ہے اور آج تھوڑا مزید کہیں گے کہ ہم جو ہیں ہم نے کہا ہم اللہ کے بغیر جو کچھ ہے اس کائنات کے اندر وہ زمان و مکان کے چارچو میں فریک ورک کے اندر بند ہوتے ہیں زمان و مکان ٹائم اینڈ سپیس اس کا جو فریم ورک ہے اس فریم ورک کے اندر ہم بندے ہوتے ہیں اس سے باہر نہیں نکل سکتے ہیں ہماری جتنی بھی عمر ہوگی بس اتنی عمر کا جو کچھ ہمیں معلوم ہو جائے گا جہاں تک ہماری نظر جائے گی جہاں تک ہمارا علم جائے گا جہاں تک ہماری ایکسپیرئنس جائے گی اتنا ہی علم ہمارے پاس آ سکتا ہے اسے زیادہ نہیں آ سکتا مستقبل کا علم ہمیں ہو نہیں سکتا اور چونکہ ہمارے پاس ہسٹری ہے تو ہسٹری کی وجہ سے جو کمیونیکیشن ہے کمیونیکیشن کی وجہ سے پچھلوں کا علم ہمارے پاس آ جاتا ہے اگر ہم حیوان ہوتے تو پچھلوں کا علم بھی ہمارے پاس نہیں آ جاتا جیسے بجز انسان جو بھی اینیملز ہیں ان کے پاس ماضی کا علم نہیں ہوتا ہے اور نہ فیوچر کا علم ہوتا ہے وہ صرف پریزنٹ کے ساتھ بندھے ہوئے ہوتے ہیں ہم بھی پریزنٹ کے ساتھ بندھے ہوئے ہیں انسان لیکن جو ہمارے یہاں کمیونیکیشن کی صلاحیت ہے بیان کی صلاحیت ہے اپنی ایکسپیرئنس دوسرے کا شیئر کرنے کی صلاحیت ہے اس وجہ سے ہمارے پاس پچھلوں کا علم بھی آ جاتا ہے ورنہ وہ بھی نہیں آ جاتا لیکن اگلوں کے بارے میں کچھ نہیں ہے مستقبل میں جو ہے اس کے بارے میں ہمارے پاس علم نہیں ہوتا ہے جو کچھ آج کل ہے پیشین گوئیوں کی شکل میں تو وہ محض اندازے ہوتے ہیں اور وہ اندازے بھی علمی بنیادوں پر قائم کیے جاتے ہیں تو ممکن ہے اصل میں وہ بعد میں نہ ہو جائیں ثابت نہ ہو جائیں کبھی تبدیلی آ جاتی ہے تو پیشن گوئی ہمارے میٹیرولوجسٹ کی باطل ہو جاتی ہے تو مقصد کیا ہے مقصد یہ ہے کہ غیر اللہ جو کچھ ہے
वो जमानो मकान के फ्रेमवर्क के साथ बंधे हुए होते हैं। एक मिसाल देते हैं, मिसाल के तौर पर ये एक यानी एक इस मौजू पर लिखने वाले एक बड़े आलिम ने एक मिसाल पेश की है। उन्हें कहा है कि फ़र्ज़ करें एक कमरा है और उस कमरे में एक छोटी सी खिड़की है और उस खिड़की से हम देख रहे हैं सड़क पर, तो हम जो ही उस खिड़की के बीच से देखेंगे तो एक गाड़ी आती जाएगी और गुजरती जाएगी, आती जाएगी गुजरती जाएगी, नई गाड़ी आएगी गुजरती जाएगी, और ट्रैफिक जो चल रहा है तो इस देखने वाले को नाजिर को हर गाड़ी थोड़े से वक्फे के लिए फोबिया में आ जाएगी, उसके फोबिया फोबिया उसके फोकल पॉइंट जो है आँखों का उसके अंदर आ जाएगी और गुजर जाएगी, और उसके क्या लगेगा, उसके लगे उसे ये लगेगा कि गाड़ी आ गई, हम यूं कह सकते हैं कि पैदा हो गई नज़र के आगे और ख़त्म हो गई। इसका मतलब ये है ना, जाहिर हो गई ख़त्म हो गई, क्या पता कि इसी वक्त पैदा हो गई थी और इसी वक्त ख़त्म हो गई थी। ये मिसाल एक। लेकिन जो आदमी सड़क पर होता है उसके लिए पूरा कारवां नज़र में होता है, गाड़ियों का पूरा कारवान उसकी नज़र में होता है, तो उसका मतलब यह है कि उसके उस सांचे के अंदर, जहन के फोबिया के अंदर सिर्फ एक गाड़ी नहीं होती है बल्कि बहुत सारी गाड़ियों का कारवान बैक वक्त होता है। लेकिन फिर भी जितनी देर तक, जितनी जगह तक उसकी नज़र जाएगी और जितनी देर तक वो देख सकता है उतना ही उसके जहन में आ जाएगा, नक्श उसके अलावा नहीं आ जाएगा। अब यूं कहा जा सकता है कि अगर हम हर जमाने में होते, हर जगह होते, तो हमारा इल्म भी वैसा ही होता जैसा अल्लाह का इल्म है, हुजूरी होता, हुसूली नहीं होता। क्योंकि आने वाहिद में, इन ए सिंगल मोमेंट, हम तमाम जमानों को और तमाम जगहों को देख पाते, खासकर अगर हमारी रफ्तार फिर लाइट के बराबर होती है, स्पीड ऑफ लाइट जो है या वेलोसिटी ऑफ लाइट, उस स्पीड पे अगर हमारी जो है रफ्तार चलने की वगैरह की वो उस पे होती, तो फिर सिफर पे हमारी वो जो है सिफर आ जाती वो, और इस तरह से हम हर चीज़ एट अ टाइम देख लेते। और जब एट अ टाइम देख लेते उसका मतलब है जहाँ तक हमारी नज़र रहती चूँकि हम मौजूद होते तो आगे जो होने वाला है वो भी हम देख पाते हैं। जैसे मैंने एक मिसाल दी थी कॉस्मोलॉजी के दौरान कि एक वाक़ा जो आज हो रहा है किसी जगह जो 13 बिलियन लाइट ईयर्स दूर है, तो 13 बिलियन ईयर्स के बाद वहाँ देखा जाएगा। जैसे हमने मिसाल दी थी कि सूरज की शुआओं को हम 8 मिनट और 2 सेकंड के बाद देखते हैं, जो 8 मिनट और 2 सेकंड पहले वाली शुआएँ होती हैं वो हम इस वक्त देखते हैं, क्योंकि इनको टाइम लगता है पहुंचने में कहीं। अब अल्लाह के बारे में क्या है, अल्लाह के बारे में ये है वो हर जगह है, हर जमाने में है, तो लिहाजा पूरे का पूरा आलम अल्लाह के नज़रों में है, अल्लाह के सामने है। तो अल्लाह के सामने चूंकि है इसलिए अल्लाह ताला पहले से लेके आखिर तक जो हो चुका, जो हो रहा है और जो होने वाला है उस पूरे के ऊपर अल्लाह की नज़र है, अल्लाह देख रहा है। तो इसलिए हम कहते हैं अल्लाह जानता है जो हुआ, जो हो रहा है, जो होगा, सबका सब जानता है। और कभी हम गलत नतीजे निकालते हैं कि चूंकि अल्लाह को पता है क्या होने वाला है उसका मतलब शायद उसी ने ये करवाया, ऐसा नहीं होता है। इल्म की बुनियाद पर अल्लाह जो कुछ कहता है ऐसा होने वाला है, तो इल्म की बुनियाद पर होता है, ये नहीं कि अल्लाह करता है। आप समझ रहे कि नहीं? बहरहाल ये बहस दूसरी है, अखलाक वाली बहस है, ये इल्मी कलाम वाली बहस नहीं है। हमारा मकसद ये है कि अल्लाह का इल्म जो है वो मुहीत है, एनकम्पेस कर रहा है पूरे के पूरे स्पेस को और पूरे के पूरे ज़माने को, दोनों चीज़ों को। समझ रहे कि नहीं? इसी तरह से टोपोलॉजी, हमारा एक इल्म टोपोलॉजी, टोपोलॉजी टोपोलॉजी में क्या है, टोपोलॉजी आपको मालूम है कि रियाजी के अंदर, फिजिक्स के अंदर जो ये दुनिया है इसको कहा जाता है 3D वर्ल्ड, है ना, 3 डायमेंशंस, 3D जो चीज़ है वो 3D है।
थ्री डायमेंशनल वर्ल्ड। थ्री डायमेंशनल का मतलब क्या होता है? मतलब होता है जिसमें लेंथ है, ब्रेड्थ है, डेप्थ है। लेंथ है, ब्रेड्थ है और डेप्थ है, ठीक है कि नहीं? ये अलमारी है, ये इसकी ब्रेड्थ है, ये लेंथ है और ये डेप्थ है, इतनी सारी। तो ये पूरे के पूरे हमें दिखेगी, तीन डायमेंशंस दिखेंगे, लेकिन एक चौथा डायमेंशन है और वो है टाइम का डायमेंशन। 2 साल पहले ये थी नहीं कि थी, 1 साल पहले बन गई मिसाल के तौर पर, और 5 साल के बाद इसमें कीड़े पड़ेंगे और 10 साल के बाद अलमारी कहीं नहीं होगी। तो गोया जो डेवलपमेंटल है किसी चीज़ का, होलिया शक्ल किसी चीज़ की, वो डेवलपमेंटल वाला हिस्सा जो है वो है टाइम का डायमेंशन। तो इसको कहते हैं बौद्धि चहारुम, फोर्थ डायमेंशन। एक डायमेंशन, सेकंड डायमेंशन, थर्ड डायमेंशन और ये है फोर्थ डायमेंशन, फोर्थ डायमेंशन। और ये फोर्थ डायमेंशन क्या है? इसे ये है बौद्ध, अरबी में, फारसी में और उर्दू में भी बौद्ध कहा जाता है डायमेंशन को, बौद्ध जमानी, यानी जमाने वाला डायमेंशन है बौद्ध जमानी। ये जो तीन डायमेंशन है ये बौद्ध जमानी नहीं है, ये तीनों के तीनों बौद्ध मकानी है। ये तीनों के तीनों डायमेंशंस स्पेस के डायमेंशन है, लेकिन ये वाला डायमेंशन है जो है ये टाइम का डायमेंशन है। तो ये सब के सब बौद्ध मकानी है, बौद्ध मकानी। समझ गए या नहीं समझे? जब आप ये समझ गए इतना, तो अब आप खुद ही अंदाजा कर सकते हैं कि जो ये चौथा डायमेंशन है बौद्ध जमानी, ये बौद्ध जमानी इल्म में इजाफा करता है। आपके पास आज के इंसानों के पास इल्म पहलुओं के मुकाबले में ज़्यादा है, क्योंकि उन्होंने पिछले वाला भी लिया है और अपने ज़माना का भी ऐड किया है। तो ऐड होता जाता है, कल्चर भी इसी तरह ऐडअप होता जाता है, कल्चर भी, तमदन भी जमा होता जाता है, बढ़ता जाता है। इसीलिए नॉलेज एक्सप्लोजन हम कहते हैं, हम कहते हैं आजकल नॉलेज एक्सप्लोजन आ गया है, ये हमें लगता है। वरना ये 10 साल के बाद, 100 साल के बाद ये तो कुछ एक्सप्लोजन होगा ही नहीं, उस वक्त वाला एक्सप्लोजन होगा, क्योंकि बड़ी तेज़ी के साथ नॉलेज जमा होता जा रहा है, इल्म जमा होता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। इसका सर्कल जो है, इसका सर्कल स्पाइरल शक्ल में, स्पाइरल शक्ल में जो डेवलपमेंट होती है कल्चर की, वो स्पाइरल शक्ल में होती है। 0 से शुरू हुआ, बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, और यूँ, समझ गए नहीं? और इसको एक्सप्लोजन कहते हैं, नॉलेज एक्सप्लोजन या इंफॉर्मेशन एक्सप्लोजन, ठीक है कि नहीं? और ये एक्सप्लोजन जो है ये इंसानों के लिए ये है कि ये फोर्थ डायमेंशन एडप हो गया। एडप किस वजह से हो गया? जो उनमें खासियत है एक दूसरे से हासिल करने की, सीखने की, लर्निंग एबिलिटी टू लर्न, सीखने की, हासिल करने की, पिछली जनरेशन्स अगली जनरेशन्स को ट्रांसमिट करती हैं कल्चर, और कल्चर में आता है नॉलेज वगैरह सब कुछ। तो ये एडअप फोर्थ डायमेंशन किन चीज़ों की वजह से एडअप होता जाता है, इल्म एडअप होता जाता है, ठीक है कि नहीं? तो इसी वजह से इंसान अशरफुल मखलूकात है, क्योंकि इसके पास फोर्थ डायमेंशन की कैपेसिटी है। जो बाकी जो कुछ दुनिया में है उसमें ये फोर्थ डायमेंशन वाली कैपेसिटी नहीं है। तो अब आप अंदाज़ा कीजिए, जब इंसान में ये कैपेसिटी है लेकिन पास से लेके प्रेजेंट तक फ्यूचर वाली नहीं है, वहाँ वो लाचार। जो अगले वाले आने वाले हैं तो उनके लिए हमारे ये, उनके लिए ये पास्ट होगा, लेकिन जो हस्ती ऊपर है पूरे कायनात के, पूरे ज़माने के ऊपर है, उठी हुई, अब आप खुद अंदाज़ा कर सकते हैं उसका इल्म जो होगा वो पूरे के पूरे पर मुहित होगा, पास्ट भी, प्रेजेंट भी और फ्यूचर भी। जहाँ तक कायनात है वहाँ तक उसका इल्म मुहित होगा, आप समझे ना? ये इल्मी इलाही की और इंसानी इल्म में ये तफावत है, ये फ़र्क है। तो इसीलिए कुरान के अंदर है इन्नल्लाह ला यख्फा अलैहि शायउन, इन्नल्लाह
बेशक अल्लाह के लिए ला यख्फा मख्फी नहीं है शायुन कोई चीज़ फिल अर्ज़ी वला फिस समाए न ज़मीन में न आसमानों में। सूरह आले इमरान की 5वीं आयत। ठीक है कि नहीं? और इसी तरह सूरह वलादियात, वलादियात में आखिर पर एक आयत है, अफला यालमु इदा बुसिर मा फिल कुबूर वहुस्सिल मा फिस सुदूर, वहुस्सिल मा फिस सुदूर, जो कुछ उनके दिलों में है, किनके, जो कब्रों में से उठाए जाएंगे, जो कुछ उनके दिलों में था अपने ज़माने में, मुर्दा हैं, लेकिन वो सारे का सारा हासिल किया जाएगा उस रिकॉर्ड से जो अल्लाह ने रिकॉर्ड रखा हुआ है उनकी शहादत के लिए, वरना अल्लाह को मालूम है। ठीक है कि नहीं? इन्ना रब्बुहुम यौमइज़िन लखबीर, वो दिन होगा जो उनका रब पूरे की पूरी खबर रखता होगा हर किसी के आमाल के बारे में, किसने क्या किया, कब क्या सोचा, वगैरह वगैरह सब जो दिलों में है वो भी। इन्ना रब्बुहुम बिहिम यौमइज़िन लखबीर। तो इसके साथ हमारा जो हमारी जो बहस है किस चीज़ की, इल्म इलाही की, वो ख़त्म हो जाती है। मज़ीद इसमें बोलने की ज़रूरत भी नहीं है और गुंजाइश भी नहीं। अब हम आते हैं एक अहम बहस पे, और वो है मबहस अदल। हमारा जो दूसरा उसूली दीन है वह अदल वाला, मबहस अदल, ये बहुत अहम टॉपिक है, अदल वाला टॉपिक। अदल सिफात में से एक सिफत है अल्लाह की, और अहम तरीन सिफत, और अहम तरीन होने की वजह से इसकी बहस हमारे यहाँ अलग की जा रही है सिफात से। वो 8 सिफात सबूत या सिफात सलबिया वो अपनी जगह है, लेकिन अहम तरीन एक सिफत है ये, वो हम 8, हम कहते हैं कितनी सिफात सबूत हैं, 8 हैं जी। सिफात सलबिया कितनी है, 8 हैं जी, 8 और 8 हो गए 16। तो क्या 16 ही सिफात अल्लाह की हैं? नहीं, हम जानते हैं कि हज़ारों सिफात हैं। ये 8 ऐसी हैं जिन पर नज़र रहनी चाहिए क्योंकि ये अहम है 16। लेकिन 17वीं जो है वो असल में पहली है, और वह अदल वाली, और इसलिए उसकी बहस होती है अलग से। समझ रहे हैं कि नहीं? अलग से इसकी बहस होती है अदल की, और ये अलग से असल भी बन गई हमारी, असल प्रिंसिपल। पहला प्रिंसिपल तौहीद का, तौहीद के अंदर अल्लाह के सिफात ज़ात से अलग नहीं, सिफात खुद ही ज़ात है, लेकिन मुमकिन है हम कहेंगे समझने के लिए एस्पेक्ट्स, जहते हैं, हालांकि जहत भी नहीं होती है, यूनिटी। तौहीद का मतलब है कि यूनिटी, यूनिटी ऑफ गॉड, यूनिटी ऑफ अल्लाह। तो लिहाजा ये अलग करने की ख्याल रहे कि अलग नहीं करना चाहिए, ये शिर्क बन जाएगा। तो बहरहाल अदल एक सिफत ऐसी है जो अहम है, समझने के लिए हमने इसको अलग, समझने के लिए अलग से इस पर बहस की जाती है, वरना ये अलग नहीं, अल्लाह खुद ही अदल है, आदिल है, खुद ही अदल ऐन ज़ात है अल्लाह की, यानी अल्लाह ज़ातन आदिल है। अगर हम में से कोई जालिम होगा, कोई आदिल होगा, कोई कुछ होगा, वो ज़ातन नहीं होगा, वो इजाफी तौर पर होगा, आदिल या जालिम या जाबिर या कुछ भी है, सादिक है, अमीन है, वगैरह वगैरह, इजाफी तौर पर, ज़ातन नहीं है। ठीक है कि नहीं? लेकिन अल्लाह के बारे में सिफात वो हैं जो ज़ातन हैं, यानी ज़ाती तौर पर अल्लाह वो है, ज़ाती तौर पर अल्लाह आदिल है। लेकिन बदकिस्मती ये हुई है कि जो ये अदल है, जितना ये अहम मबस है, जितना ये इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, जितना ये इम्पॉर्टेंट उनवान है, इतना ही मुसलमानों में इसके बारे में इख्तलाफ पैदा हो गया। बड़ा इख्तलाफ, बड़ी जमातें इस बारे में 3 हैं। पहली जमात है, उसको हम कहते हैं इशाइरा, इशाइरा, इशाइरा क्या मतलब होता है? इशाइरा होता है अशअरी के पैरोकार। अशअरी कौन? अबुल हसन अशअरी, एक शख्स था अबुल हसन अशअरी, वो पहले इशाइरा नहीं था, उसके जो ख्यालात थे वो अशायरी ख्यालात नहीं थे, वो अदल पे यकीन रखता था, लेकिन पता नहीं उसको क्या हो गया, तो एक दिन मस्जिद के अंदर खड़ा हो गया,
और उसने एक ड्रामा किया, मस्जिद में खड़ा हो गया, पहले अपना इमामा उतारा, कहा अय्युहन्नास शाहिद रहिए, मेरा अकीदा यूं यूं और यूं था, इशारा नहीं था, यूं यूं और यूं, मौतज़ला के इशारा उसने बता दिया। फिर कहिए जैसे मैं ये अमामा अलग कर रहा हूँ अपने से, उसी तरह अहलुल एतज़ाल का अकीदा मैं छोड़ रहा हूँ। फिर अपनी आवाज़ निकाली और वो फेंकी उधर, कहा जैसे मैं अपनी आवाज़ निकाल के फेंक रहा हूँ, इसी तरह मैंने अहलुल एतज़ाल का अकीदा छोड़ दिया आज। और फिर अपनी कबाबी इसी तरह एक एक जामा अपना फेंकता गया, कहा अब आप समझ गए होंगे कि जो कुछ भी अहलुल एतज़ाल का मेरा अकीदा था, मेरा जहन में था, वो मैंने सब का सब फेंक दिया, रिजेक्ट कर दिया, रद्द कर दिया, मेरा यकीन अब उस पर नहीं है, और मेरा यकीन यूं है। और जो उसने कहा मेरा यकीन यूं है, यूं है, यूं है, वही है अशअरी का मज़हब। और अक्सर बेशतर मुसलमानों में एक जमात शिद्दत वाली, वो उसी के पैरोकार बन गए और उन्हीं को इशारा कहते हैं। गोया इशारा जो लोग हैं, ये एक तरह के ख्यालात और अकायद का मजमूआ है, और उसी को इशारा कहा जाता है, यानी अबुल हसन अशरी के पैरोकार। समझ गए या नहीं समझ गए? अच्छा, इसकी खासियत क्या है? पहली चीज़ अदल के बारे में है, और दूसरी चीज़ अकल के बारे में। अदल के बारे में उन्होंने कहा कि जो अदल है, अदल कोई चीज़ नहीं है, अदल वही है जो अल्लाह करता है। अफ़ाल इलाही जो है, अफ़ाल इलाही, अफ़ाल इलाही वही अदल है। हमें ये इस जुमले से धोखा लग सकता है, अफ़ाल इलाही अदल है, इसे धोखा लग सकता है। लेकिन जब उन्होंने मज़ीद इसमें एक्सप्लेनेशन कर ली, तो हमें पता चला कि ये तो बिल्कुल अल्लाह के अदल के ख़िलाफ़ है। उन्होंने कहा अगर अल्लाह जुल्म करेगा, अगर अल्लाह जुल्म करेगा किसी पर जुल्म करेगा, जहन्नम में फेंक दिया किसी को, एक तरह से जुल्म हो गया बेचारे को, जहन्नम में फेंक दिया, लेकिन अल्लाह ने किया, इसलिए यही अदल है। और अल्लाह का इख्तियार है, गौर से समझिए, अल्लाह का इख्तियार है कि गुनाहगारों को जन्नत दे दे और सवाबगारों को जहन्नम में फेंके, अल्लाह का हक है। अब गुनाहगारों को जन्नत में भेजना, वही अल्लाह का अदल होगा, और वही अदल होगा, ऐन अदल वही होगा, अगर अल्लाह जुल्म भी करे वही अदल होगा। और सालेह बंदों को अगर जहन्नम में भेजेगा तो वही अदल होगा, क्योंकि अल्लाह ने किया। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है जो भी खासियतें हैं, जो ही सिफात हैं, जो भी सिफात हैं, सिफात, वो सिफात ज़ातन वो सिफात नहीं है, जुल्म ज़ात के तौर पर जुल्म नहीं है, बल्कि इस वजह से जुल्म है कि अल्लाह करता है। लिहाजा अगर अल्लाह वो चीज़ भी करे जो करना नहीं चाहिए, कभी कोई काम होगा अल्लाह करेगा, तो वो कभी नहीं रहता है, बुरा नहीं रहता है, अल्लाह के करने से वो ठीक रहता है, ठीक बन जाता है। आप समझ गए कि ये अजीब गरीब उनकी जो ये है, ये आइडियोलॉजी, उनका नज़रिया अजीब गरीब नज़रिया। आप समझे कि ये सरसरी में अभी आज इंट्रोडक्शन के तौर पर कह रहा हूँ, कल इस पर बहस करेंगे और इसके आगे। और चलिए और कहिए कि जो काम है अहकाम इस्लामी, अल्लाह के अवामिर, अल्लाह के नवाही, अल्लाह कहता है ऐसा करो, अल्लाह कहता है ऐसा मत करो, तो ये अल्लाह का करना है, अल्लाह का कहना है, इसमें हमारी अकल का कोई अमल दखल नहीं है, अमल दखल नहीं है। अहकाम शरा हैं हमारे पास, है इल्ला शरा है, हम नमाज क्यों पढ़ते हैं, ऐसे क्यों पढ़ते हैं, ऐसे क्यों करते हैं, ऐसे इल्लत शरा है कि इल्लत सबब क्या है, वजह क्या है, तो इशारा कहते हैं, वजह वगैरह कुछ नहीं होता है। हमारी अकल जो है वो ज़ाइल है, बेकार है, इसलिए अकल के पैमाने अहकाम तशरी में नहीं चलते हैं, इनको छोड़ देना चाहिए, अकल पे कोई भरोसा नहीं, अकल आपकी जो है कह रही है वो गुमराह करेगी आपको, अकल आपको गुमराह करेगा, रास्ते से बहकाएगा।
अकल जो हमारी है वो अकल हमारी काम नहीं करती है, अल्लाह के अफाल के मुकाबले हमारी अकल क्या काम करेगी। कभी कभी हम भी ऐसी बातें करते हैं, हमारी अकल नारसा कहाँ पहुँचेगी ये समझने के लिए, हम कहाँ वैसे बन सकते हैं जैसे वो था वो थे वगैरह वगैरह। तो यानी ये गैर अकली बातें हैं, हालांकि अल्लाह ने जगह जगह कुरान में कहा है अफला या तदब्बरून अमला कुलूब अकफाल हुआ, क्या उनके कुलूब पे कुफुल लगे हुए हैं समझते नहीं हैं। अफला या तदब्बरून अल कुरान, कुरान के अंदर ये तदब्बर क्यों नहीं करते हैं, तफक्कुर क्यों नहीं करते हैं, अकल क्यों इस्तेमाल नहीं करते जगह जगह। लेकिन इन लोगों का कहना है नहीं अकल इस्तेमाल मत कीजिए, यह आपको गुमराह करेगी। क्यों? क्योंकि हमारी अकल नाकस है। इनका जो फलसफा है ना वो ये है कि हमारी अकल नाकस है, और जो कुछ निज़ाम है अल्लाह का निज़ाम ये बहुत आला व अरफा है, हमारी अकल वहाँ नहीं पहुँच सकती है, इसलिए अकल को इस्तेमाल मत कीजिए। अकल नहीं, अकल नहीं, अपना अंगूठा लगा दिया ऊपर, बस जो कुछ है उसको बंद कर दिया, समझेंगे। इसकी अपने वजूहात हैं, तारीखी वजूहात हैं, हम उधर नहीं जाएंगे, वो एक और बहस है, वो मुनाजरा है, वो हम नहीं जाएंगे। लेकिन जो कलामी बहस है वो हम कर सकते हैं, तो इसके बारे में कलामी बहस इंशाल्लाह कल तफसील के साथ करेंगे, दूसरी मौतज़िला की आइडियोलॉजी और तीसरी फिर शिया इमामिया की आइडियोलॉजी क्या है, आप समझें कि नहीं। तो ये है मबाहिस अदल, और इसके लिए आमादा रहिए, होशियार रहिए, जागते रहिए, कहीं आप सो न जाएं क्लास के अंदर और फिर बात आपकी समझ में ना जाए। आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अलहम्दुलिल्लाह अव्वलम व आखिरम व ज़ाहिरम व बातिन।